वेलकम बैक टू माय अनदर मिनी व्लॉग। आज जो पास्ता बना रहे हैं ना वो मैं नहीं बना रही हूँ, ये बना रही है मेरी दीदी। तो मेरी कज़न आ रखी थी घर पे, तो उसने सोचा क्यों ना आज अपने हाथों का जादू दिखाया जाए। और उसका पास्ता रेसिपी ना बहुत ज़्यादा फास्ट एंड फ्यूरियस था, इतनी जल्दी उसने पास्ता बना दिया बाय गॉड। बटर में पहले उसने हरी मिर्च, फिर लाल मिर्च डाला, फिर भर भर के प्याज डाला, उसको अच्छे से भुना। अच्छे से जब वो पिंकिश से ब्राउन हो गया थोड़ा थोड़ा, तो उसके ऊपर से उसने डाल दिया था सोया सॉस। भाई मैं ना सोया सॉस यूज़ नहीं करती हूँ, बट उसने सोया सॉस यूज़ किया था। उसके बाद उसने चिल्ली सॉस और टमाटो सॉस डाल के भी अच्छे से मिक्स किया। और भाई साहब क्या तीखा तीखा दिख रहा था, अभी तक भी बहुत ज़्यादा स्पाइसी दिख रहा था मुझे तो। उसके बाद डाला उसने पास्ता, और हमने ना इस शेप वाला पास्ता यूज़ किया। मुझे ना ये वाले शेप्स के पास्ते बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, पता नहीं शेप्स से भी टेस्ट का बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है, मुझे ऐसा लगता है। आप लोगों को कैसा लगता है वो कमेंट में ज़रूर बताना। फिर पास्ता मसाला डालने के बाद यहाँ बन के रेडी हो चुका है। चलो मैं तो चली खाने के लिए, आप लोग कमेंट कर देना कैसा लग रहा है। बाय बाय, टेक केयर।